देखो दोस्तों, आज मेरे को राइट पे शिफ्टर शिफ्ट करने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। तो सिंपल वे है, ये जो नट है इसको खोलो, ठीक है। एक्शन दिखा रहा है। खोलने के बाद ये वाला 12 स्पीड ड्रिलर है डियोर का, ठीक है। इसके बाद ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे कुछ मेटल्स है ना, शिफ्टर का मैकेनिज्म। तो WD-40 इसको लो, पैक करो अच्छे से और थोड़ा ऐसे लगा दो, जस्ट थोड़ा, हाँ थोड़ा लगा दिया, थोड़ा ऐसे चेक कर लिया, इसको सब जगह मिल गया। तो अभी कुछ नहीं करना है, इसको सिर्फ सिंपल लगा लो, इसको लगा दो, बस काम खत्म। इसको स्क्रू में ऐसा टाइट कर दो, हो गया। सिंपल एज न्यू।